सो वेलकम टू मोटर रिव्यूज़। 1 सितंबर को ऑफिशियली क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन को लॉन्च कर दिया जाएगा भारत में। बट आज एग्जॉस्ट कंपैरिजन रिव्यू करेंगे क्लासिक 350 एंड क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन में। इन दोनों के बीच फाइंड आउट करेंगे किसका एग्जॉस्ट बेटर है। एंड आप कमेंट करके मुझे ज़रूर ये बताएं कि कौन सा आपको एग्जॉस्ट बेटर लगे इन दोनों बाइक्स में। तो पहले आप सुनिए क्लासिक 350 का एग्जॉस्ट। বেশি গম্ভীর। আর তুমি অ্যাক্সিলারেটর ধরে রাখো না খালি। एंड अब आप फाइनली सुनिए क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन का एग्जॉस्ट। बट इन दोनों बाइक्स के एग्जॉस्ट में मुझे सबसे बेटर लगा है क्लासिक 350 का एग्जॉस्ट। एंड आप भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर ये बताएं कि आपको एग्जॉस्ट किसका बेटर लगा है। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं।